Hello kids, welcome back to the class of general knowledge part 3 and we are back with a new grade. This is grade number 3. So we are going to learn a higher level of general knowledge which is part 3. So chaliye shuru karte hain. Alright kids, this is chapter number 1, beautiful birds yani ki khoobsurat pakshi. Right kids? पक्षी वो होते हैं जो कि आसमान में उड़ते हैं, राइट? वो पेड़ों पर अपना घोंसला बनाते हैं और वो एक जगह से दूसरी जगह उड़कर जाते हैं, राइट किड्स? चलिए आज इनके बारे में कुछ एडवांस लेवल में पढ़ते हैं. दिस इज चैप्टर नंबर 1, ब्यूटीफुल बर्ड्स. सो किड्स, वी सी वेरियस टाइप्स ऑफ बर्ड्स अराउंड अस. हम अपने आसपास बहुत तरह के पक्षियों को देखते हैं जैसे कबूतर, कौवा, तोता, मैना, स्पैरो एटसेट्रा, राइट किड्स? देयर आर मोर देन 10,000 नोन स्पीशीज ऑफ बर्ड्स दैट लिव अक्रॉस द वर्ल्ड. और दुनिया में 10,000 से भी ज्यादा बर्ड्स की स्पीशीज रहती हैं, राइट? एंड देयर टोटल नंबर इज अप्रोक्सीमेटली 200 बिलियन. और बर्ड्स की अप्रोक्सीमेट जो तादाद है पूरी दुनिया में वो है अराउंड 200 बिलियन, राइट? So, some birds are common and some are rare. और ऐसे ही birds में से कुछ ऐसे birds होते हैं जो कि common होते हैं, पर कुछ ऐसे birds होते हैं जो कि बहुत ही rare होते हैं, जो कि हमें आमतौर पर अपने घरों के आसपास, छत पे, roof पे या जंगलों में भी देखने को नहीं मिल पाती, right kids? तो आज हम उन्हीं के बारे में कुछ information पढ़ने जा रहे हैं. So, this is number 1, kakapo. So, it is one of the rarest parrots in the entire world. Kakapo duniya mein one of the rarest parrots mein se ek hai. It is also known as the owl parrot aur isko owl parrot bhi kaha jata hai. Kyunki aap dekh sakte hain ki ye dikhne mein more like an owl hi lagta hai. Right kids? So isko owl parrot bhi kaha jata hai. This bird does not fly aur ye bird ud nahi sakta. Ye flightless bird hai. Right kids? It is native to New Zealand and can weigh up to 7.7 pounds. और ये New Zealand में पाया जाता है और वहीं पर ये native है, यानी कि वहीं के ये रहने वाले हैं. वहाँ पर ये birds commonly पाए जाते हैं और इनका weight around 7.7 pounds तक होता है and stand up to 24 inches tall. और ये कम से कम 24 inches तक की लंबाई के होते हैं. Yes, so these are kakapo parrots. Next is hooded pitihui. So, this colorful songbird is found in New Guinea. So, ये जो colorful सी bird है, बहुत ही प्यारा सा orange and black color का ये bird है, ये जो पाया जाता है New Guinea में. It has striking black and orange feathers और इसके striking black and orange feathers होते हैं, right? It is the most poisonous bird and mentioned in the Guinness Book of World Records. और आप ये जानकर हैरान होंगे कि भले ही ये बर्ड एक सॉन्ग बर्ड है, यानी कि गाना गाने वाला पक्षी है, लेकिन फिर भी ये दुनिया का सबसे जहरीला पक्षी माना गया है और इसी वजह से इसका नाम गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड्स में भी दर्ज है, राइट किड्स? तो अब हम अगला पढ़ते हैं. दिस इज एंडीन कॉक ऑफ द रॉक. तो एंडीन कॉक ऑफ द रॉक, this colorful bird lives in the Andes mountains of South America. तो ये जो colorful सा bird है, ये Andes mountains में रहते हैं, जो कि है South America में. It is also known as Tunki. So इनको Tunki भी कहा जाता है, right? It nests amongst rocks और ये पत्थरों के बीच में अपना घोंसला बनाते हैं. किसी पेड़ों पर नहीं बनाते, ये पत्थरों के बीच में अपना घोंसला बनाते हैं. And wonderful pom-pom shaped crest adorns its beak. और एक pom-pom जैसा crest इनके beak के ऊपर होता है, जिसकी वजह से ये बहुत ही unique दिखते हैं, right kids? तो चलिए अब let me answer पढ़ते हैं. Which bird is known as the owl parrot? कौन सी bird को owl parrot कहा जाता है? वो है kakapo. Next is, where does the hooded pitihui live? Hooded pitihui कहाँ रहता है? वो रहता है न्यू गिनिया में, राइट किड्स? चलिए अगले पेज पे बढ़ते हैं. तो नेक्स्ट है, यस, इट्स अ क्विट्ज़ल.
These colorful birds are native to the woodlands of western Mexico and Guatemala. तो ये बहुत ही प्यारे से colorful birds होते हैं जो कि western Mexico और Guatemala में रहते हैं, उनके woodlands में रहते हैं. Woodlands यानी कि छोटे छोटे जो जंगल होते हैं उनको हम woodlands कहते हैं. The Mayans and Aztec people held these creatures as sacred as the god of the air. Mayans और Aztec के लोग जो हैं, वो इन birds को पवित्र birds मानते हैं और इनको god of the air कहते हैं, यानी कि हवा का देवता कहते हैं. Right? They live in the cold mountain climes and perch at heights of 10,000 feet. और ये ठंडे environment में रहते हैं और जो है ये बहुत ही ज्यादा ऊंचाई यानी कि 10,000 feet तक की ऊंचाई पर ये रहना पसंद करते हैं. Right kids? तो ये कुछ ऐसे दिखते हैं. चलिए अब हम अगला बर्ड पढ़ते हैं. This is Maleshit Kingfisher. तो kids, ये है एक Maleshit Kingfisher. Kingfisher की खासियत ये है कि वो उड़ते समय नदी में से अपना एक शिकार, कोई मछली या कोई कीड़ा पकड़ सकते हैं अपने खाने के लिए, इसलिए उनको Kingfisher कहा जाता है. So, it is found in this African Sahara. और ये South African के सहारास में पाए जाते हैं. It dives into the water to catch small fish. और ये पानी के अंदर तक डुबकी मारकर अपना जो शिकार होता है उसको वो कैच करने के लिए पानी में डुबकी लगाते हैं. Right? It has the ability to estimate water depth accurately. और ये पानी की गहराई नापने में बहुत ही ज्यादा माहिर होते हैं और बिल्कुल सटीक तरीके से ये पानी की गहराई को नाप लेते हैं. Right kids? तो हमने पढ़ा birds के बारे में. अब हम करते हैं एक एक्सरसाइज और नीचे हमें दी गई है एक हेल्प लिस्ट. तो चलिए ये क्वेश्चन शुरू करते हैं. So, knowing birds, what do you know about birds? Try this quiz to find out. Take help from the help list. तो आप birds के बारे में क्या जानते हैं? तो नीचे दिए गए क्वेज को पूरा करके पता लगाइए. तो करते हैं. Number one is, name the fastest flying bird in the world that can reach a speed of up to 320 km per hour. तो कौन सा ऐसा bird है जो कि 320 km की रफ्तार से ऊपर उड़ सकता है और इसको सबसे fastest flying bird माना जाता है? So kids, it is peregrine falcon, जिसको सबसे तेज उड़ने वाला पक्षी माना जाता है. तो हम यहाँ लिखेंगे, it's a peregrine falcon. Next, which migratory bird flies the longest distance, almost 90,000 km every year? तो कैसा कौन सा migratory bird है जो कि सबसे लंबा distance तय करते हुए जाता है और वो distance है around 90,000 km हर साल? तो kids, migratory birds basically वो birds होते हैं जो कि season change होने के कारण अपनी जगह से हटकर उड़ते हुए दूसरी जगह, दूसरी country या दूसरी state तक जाते हैं ताकि अपने आप को वो उस season से बचा सके. For example, जैसे कि कुछ birds जो हैं जो कि ठंडे area में रहते हैं और जब वहाँ पर गर्मियाँ आ जाती हैं तो वो वहाँ से उड़कर ऐसी जगह पर चले जाते हैं जहाँ पर ठंड हो. और अगर मान के चलिए अगर इंडिया में कुछ ऐसे बर्ड्स रहते हैं जिनको गर्मियों की आदत हो तो वो सर्दियों के समय में यहाँ से उड़कर किसी ऐसे देश में चले जाते हैं जहाँ पर इस वक्त गर्मियों का मौसम आता है. राइट kids? तो उनको हम माइग्रेटरी बर्ड्स कहते हैं जो कि एक जगह से दूसरी जगह ट्रेवल करते हैं. राइट तो ये होते हैं आर्कटिक टर्न. हम लिखेंगे ARCTICTERN, आर्कटिक टर्न. नंबर थ्री, विच बर्ड हैज द लार्जेस्ट विंग स्पैन इन द वर्ल्ड? तो कौन सा ऐसा बर्ड है जिसका विंग स्पैन सबसे लंबा है दुनिया में, लंबा और सबसे बड़ा है? सबसे ज्यादा बड़े बड़े पंख कौन से ऐसे जानवर के होते हैं? वो है एक एल्बैट्रॉस. तो हम यहाँ लिखेंगे एल्बैट्रॉस. Next, name the world's oldest living species of birds whose ancestors lived about 18 million years ago. तो ऐसे पक्षी का नाम बताइए जिनकी स्पीशीज धरती पर 18 मिलियन साल से भी पहले से रहती आ रही थी. वो है none other but flamingos. So we'll write FLAMINGO, flamingos.
तो किड्स फ्लैमिंगोस बहुत लंबे लंबे बर्ड्स होते हैं और ये बिल्कुल पिंक कलर के होते हैं और इनकी बीक भी पिंक होती है। ये देखने में बहुत ही ज्यादा खूबसूरत लगते हैं, राइट? तो चलिए अब हम इनको बिट्स पढ़ते हैं। हॉग्स एंड चिक्स आर बॉर्न विद टू क्लॉज इन ईच विंग। तो हॉग्स एंड चिक्स यानी कि हॉग्स एंड चीज़े जो होते हैं वो ऐसी बर्ड है जिनके दोनों पंखों में दो दो क्लॉज होते हैं, राइट? तो विद दिस वी आर डन विद फर्स्ट चैप्टर ऑफ जनरल नॉलेज पार्ट 3। वी विल बी बैक अगेन विद अ न्यू चैप्टर इन अ न्यू वीडियो। टिल देन बाय बाय, टेक केयर।